बैक टू माय चैनल। मैं आपका होस्ट और दोस्त अनकृष्ण, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं। ये देखिए गाइस, फाइनली मैंने बना लिया अपनी ग्लॉक 26 गन। तो गाइस ये ऑस्ट्रेलिया में बनी हुई एक गन है गाइस। तो गाइस मैंने इसकी एक रेप्लिका बनाई है गाइस, अच्छी खासी है। तो गाइस इसके लिए आपको, जैसे कि आप जानते हैं कि मैं इसमें हमेशा कुछ अलग टाइप की स्लाइड बनाता हूँ, लेकिन गाइस इस बार मेरे को दिख ही नहीं रहा था कहाँ पर मैं रबर बैंड अटैच करूँ गाइस, जिसमें मैंने नहीं किया है। लेकिन तो चलिए गाइस हम इसे बना के देखते हैं। और गाइस अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो लाऊंगा और बेल आइकन भी दबाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड इसको बना के देखते हैं। तो गाइस आपने देख लिया मैंने ये गन कैसे बनाई। डिश। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और कमेंट्स तो आप करना भूलिएगा भी मत। अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो आप हमें बता सकते हैं, और अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर दीजिएगा गाइस। तो आज के बस इतना ही। बाय बाय, sayonara, गुड